नमस्कार। ये आयुर्वेदिक काढ़ा है। ये है नीम गिलोय। इस नीम गिलोय को आप करीब 1 फुट का लेकर के इस तरीक़े से चाकू की सहायता से छोटे छोटे इस तरीक़े से ऐसे पिंडल करेंगे और उसके बाद में इसमें नीम, ये है नीम, आमतौर से हर जगह ये उपलब्ध होती है और ये भी नीम गिलोय भी हर जगह उपलब्ध होती है। इन दोनों चीज़ों को लेकर के उसके बाद में फिर काली मिर्च और लौंग मिलाएंगे और थोड़ा सा अदरक, और हमारी किचन में सबसे उपयोगी होता है हल्दी को भी साथ में लेंगे और तुलसी को लेंगे। ये 7 चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण होता है हमारे स्वास्थ्य के लिए, प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए। अब ये मौसम के अनुकूल जो भी प्रॉब्लम होती है, समस्याएं होती हैं, जैसे सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार, मलेरिया या डेंगू या संक्रमण बीमारियां, लौंग त्वचा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। गिलोय प्लेटों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। जितनी भी ये 7 चीज़ें हैं, सभी की सभी हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होती हैं। मैं आप सभी से यही अनुरोध करना चाहता हूं कि आप सभी लोग इस नुस्खे को, इस उपयोग को, इस काढ़े को आप सभी लोग अपने घर में बनाएं। ये बिल्कुल आसान है, बिल्कुल इजी तरीका है। आपको अस्पताल, अंग्रेजी दवाओं का प्रयोग नहीं करना पड़ेगा। आज से कुछ समय पहले हमारे आयुर्वेदिक में हमारे बूढ़े बुजुर्ग, हमारे साधु महात्मा इन्हीं चीज़ों का काढ़ा बना करके सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार, मलेरिया, अन्य ऐसे सर दर्द, जोड़ दर्द, शुगर, ब्लड प्रेशर, इन सभी चीज़ों के लिए इन चीज़ों का उपयोग जरूर करते थे। ये कारगर बहुत काढ़ा बहुत सिद्ध है। बाकी ओके, थैंक यू।